ये होता है आपका हेडर या फिर बैंड पाइप। अब घर में जाके CBR कवि इसके ऊपर कविता लिखेंगे। हाँ बस। ओहो हो। ये है साइलेंसर। ये दिखा दो अपने ऑडियंस को। तो इसको हम बोलते हैं डीकैट पाइप। ये है डीकैट पाइप। हाँ, इसको खोल देता हूँ। लिंक पाइप नहीं होता है? हाँ, लिंक पाइप इसको हम बोलते हैं डीकैट पाइप। और यहाँ जो लगे हुए हैं इसको बोलते हैं O2 सेंसर। हाँ, O2 सेंसर यहाँ पे 2 लगे होते हैं। तो गाइस CBR में एक्चुअली 2 O2 सेंसर आते हैं। तो ये 2 O2 सेंसर के लिए लगे हुए हैं इधर आउटलेट। और ये है हमारा, इसको वहाँ बोलते हैं ना सामने। और ये है अपना मेन गेस्ट शो स्टॉपर। ये है अपना शो स्टॉपर एलिफेंट इन द रूम, जिसके लिए भाई हमारे 6 महीने से वेट कर रहे थे, 6 हफ्ते से। ओहो हो, निकालो निकालो निकालो। क्या बात। ओह भाई एग्जॉस्ट काफ़ी सेक्सी लग रहा है। शॉर्ट कैन, तो ये शॉर्ट कैन एग्जॉस्ट है। इस शॉर्ट कैन एग्जॉस्ट है, इसमें DB किलर की ज़रूरत नहीं क्योंकि यहाँ पे जाली लगी हुई है। तो इसकी आवाज़ काफ़ी स्मूथ आने वाली है क्योंकि यहाँ पे जाली लगी हुई है। ये क्या है? ये कुछ नहीं है, डिज़ाइन दिया है। हैवी यार, इतने होता है? हैवी होता है? इतना ही होता है। तो भाई ये आ गया हमारा कामयाब। तो ये लगेगा ऐसे ही लगाना है गाइस, ऐसे ही अपने को। ये DB किलर है। DB कलर मिल चुका है गाइस। ये DB किलर है। तो इसमें DB किलर ऐसा लगता है जैसे, हाँ, जैसे अपने भाई ने बोला ये अंदर, ये बाहर से फिट नहीं होगा, ये अंदर से जाएगा। ये अंदर से जाएगा और DB किलर लगेगा। अच्छा, रिमूवेबल है, इसको निकाल सकते हैं वैसे ना अपने हिसाब से। तो ये शुभम भाई तो हमारे DB किलर के बिना ही लगाए। हाँ भाई, ड्रॉपर लाइक फॉर शुभांकर। ये हमारा टेक्निकल एनालिस्ट है, आपके लिए इतनी जानकारी इकट्ठी करता है, बताता है वीडियो के अंदर। ये इस तरीके से लगेगा पूरा। तो ये यहाँ लगेगा, ये इधर लगेगा। मैं अभी पूरा लगा नहीं रहा हूँ, ऊपर से कर रहा हूँ। ये इधर लगेगा, या O2 सेंसर डालेंगे इधर, और ये आपका एग्जॉस्ट कैसे जाएगा। चलो जी, हो गया ये वाला काम भी पूरा। इसके बाद क्या करना है गाइस वो सोचते हैं, नेक्स्ट टारगेट मिलते हैं इसके बाद।